ये देखो भाई हमने लिया खेत से खीरा, थैले में दिखाओ। हाँ, पैसे थे नहीं, आंटी इतनी अच्छी थी, हमें दिए उन्होंने 10 रुपए में इतने सारे, हम लेकिन पैसे इनको देंगे वापस संडे को। हाँ। हमने तो पहले ही बताया था कि गूगल नंबर आपको याद है। दिक्कत ये हो गई ना, हमें लगा जेब में पैसे है, आंटी हाँ। ने खीरे वीरे ककड़ी अकड़ी सब तोड़ ले, कम से कम 1 किलो 2 किलो है ये। ज्यादा ही लग रहा मुझे 2 किलो से, ज्यादा ही लग रहा है। कोई आंटी दिक्कत ने नहीं, तोड़ लिया। हम उनके भरोसे को नहीं तोड़ेंगे। उनको याद रहेगा तो हमें भी याद रहेगा। हाँ, दे देंगे हम। हमने बहुत ईमानदारी के साथ ये काम करा, लेकिन हमारे साथ धोखा हो गया, स्कैम हो गया। क्यों? लेकिन वही है कि भाई बड़े बुजुर्ग कहते हैं भाई कैश रखो अच्छा जेब में। कर्म करोगे तो अच्छा फल मिलेगा। बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि कैश रखो जेब में। हाँ। ऑनलाइन का जमाना अच्छा, हर जगह नहीं चलता ना। ये बात तो सही है, पर एक बार के लिए तो मुझे ऐसा लगा कि भाई हम फंस गए। एक बार के लिए मैं लुप होने लग गई थी। हाँ, कह रहा हूँ कोई लड़का मिले तो अभी कैश दे देते कि भाई फोन पे ले लो और कैश नहीं दे रहने दो। छोड़ना, फिर अगली बार नहीं भाई अभी रुक जा, अभी अगर अभी कोई मिल गया हाँ 30 रुपए लेकर अबे मुझे- कोई